हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ग्रिलिंगटस बीएम पीडियाट्रिक सिरप के बारे में। इस वीडियो में जानेंगे ग्रिलिंगटस बीएम पीडियाट्रिक सिरप की संपूर्ण जानकारी, जिसमें जानेंगे इसकी मार्केट प्राइस क्या है, इसकी कंपोजिशन क्या है, इसे किन किन बीमारियों में यूज कर सकते हैं, साथ में जानेंगे इसके डोज, साइड इफेक्ट्स और कुछ सावधानियों के बारे में। तो फ्रेंड्स, आप इस वीडियो में अंत तक बने रहिए ताकि आपको ग्रिलिंगटस बीएम पीडियाट्रिक सिरप की संपूर्ण जानकारी प्राप्त हो सके। फ्रेंड्स, इस सिरप में दो कॉम्बिनेशन है, टर्बुटालिन सल्फेट और ब्रोमहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड। फ्रेंड्स, इसमें उपस्थित टर्बुटालिन जो है ये 1.5 मिलीग्राम पर 5 ml सिरप में मिल जाएगा और ब्रोमहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड जो है 4 मिलीग्राम पर 5 ml सिरप में मिल जाएगा। फ्रेंड्स, इस सिरप में उपस्थित ब्रोमहेक्सिन जो है ये श्वसन मार्ग में उपस्थित म्यूकस बलगम को जो है पतला कर देती है और वहीं पर उपस्थित बलगम के सराव को भी पतला कर देती है, जिससे बलगम जो है पतला होकर आसानी से बाहर निकल जाता है और पेशेंट को या बच्चों को जो है कफ से, खांसी से आराम मिलता है। और साथ में इस सिरप में जो उपस्थित टर्बुटालिन है ये श्वसन मार्ग में मांसपेशियों की शिथिल कर देता है, मांसपेशियों को शिथिल करता है और जिससे बंद श्वास नली जो है खुल जाती है और सांस लेने में दिक्कत नहीं आती है। और इसकी प्राइस की बात करें तो इसे 43 रुपीज है, यानी 43 रुपया है, जिसमें आपको 30 ml का जो है सिरप मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। और इसके यूज की बात करें तो बलगम वाली खांसी में, यानी जो सूखी खांसी है उस कंडीशन में इस सिरप का यूज किया जाता है। बलगम वाली खांसी हो, दमा की खांसी हो या बहती हुई नाक है, यानी नाक बह रही है, नाक से पानी आ रहा हो या गले में खराश हो, तो उस कंडीशन में जो है इस सिरप का यूज किया जा सकता है। क्रोनिक ब्रोंकाइटिस में भी इस सिरप का यूज किया जा सकता है। एक्यूट एंड क्रोनिक ब्रोंकाइटिस हो और उस कंडीशन में भी इस सिरप का यूज किया जा सकता है। और इसके डोज की बात करें तो ये बच्चों का सिरप है, तो जिन बच्चों का उम्र 2 साल से लेकर 6 साल है उन्हें जो है 2.5 ml या 5 ml जो है, यानी आधा ढक्कन या एक ढक्कन जो है 1 चम्मच या आधा चम्मच जो है दिन में 2 से 3 टाइम दिया जा सकता है। और जिन बच्चों का उम्र 6 साल से लेकर 14 साल है उनमें जो है 1-1 चम्मच या 2-2 चम्मच जो है, यानी 5-5 ml या 10-10 ml जो है दिन में 3 टाइम दिया जा सकता है। और 2 साल से कम उम्र का बच्चों में इस सिरप का यूज करने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर ले। और 14 साल से अधिक उम्र का बच्चों के लिए जो है या जो एडल्ट है उनके लिए जो है ग्रिलिंगटस बीएम का जो है सिरप आता है। और इसके साइड इफेक्ट्स की बात करें तो शरीर में कंपन सा आना या चक्कर आना, सिर दर्द, पसीने ज्यादा छूटना या स्किन पर रेशेज हो सकता है या नोजिया वोमिटिंग भी हो सकता है, दस्त लगना, ड्राई माउथ, चक्कर सा फील होना, हार्ट बर्न या हार्ट रेट तेज हो जाना, ये इसके साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। अगर ये या ऐसी कोई और भी साइड इफेक्ट्स, इसके अलावा कुछ और भी साइड इफेक्ट्स देखने को मिलता है तो आप अपने बच्चे को इस सिरप देना बंद करें और अपने नजदीकी डॉक्टर से दिखाएं। और सावधानी की बात करें तो जिन बच्चों को पेप्टिक अल्सर हुआ हो या हार्ट रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो या मिर्गी का दौरा पड़ता हो या डायबिटीज के पेशेंट हो या थायराइड पेशेंट हो या लीवर या किडनी रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो, उन्हें डॉक्टर की सलाह से ही इस सिरप का यूज करना चाहिए। या 2 साल से कम उम्र के बच्चों में इस सिरप का यूज करने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर ले और इस सिरप को बिना डॉक्टर की सलाह से अपने बच्चों में न दे। और इसमें उपस्थित इंग्रेडिएंट से किसी बच्चे को अगर एलर्जी होता है, जैसे टर्बुटालिन सल्फेट से एलर्जी हो या ब्रोमहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड से किसी बच्चे को एलर्जी हो, तो उस कंडीशन में भी इस सिरप का यूज नहीं करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, ये था ग्रिलिंगटस बीएम पीडियाट्रिक सिरप की संपूर्ण जानकारी। आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइएगा। अच्छी लगी हो, नॉलेज मिला हो तो एक लाइक कीजिए। मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि और किसी के भी काम आ सके।